क्या आप जानते हैं, छींक की गति 100 मील प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। छींकते समय आपका शरीर नाक और मुंह से हवा और बूंदों को इतनी तेजी से बाहर निकालता है कि ये जलन पैदा करने वाले कणों को साफ कर सके। यही कारण है कि छींक मानव शरीर के सबसे शक्तिशाली रिफ्लेक्स में से एक है। साथ ही छींकते समय मुंह और नाक ढकना जरूरी है, क्योंकि ये बूंदें दूर तक जाकर कीटाणु फैला सकती हैं। स्वच्छ रहें, सुरक्षित रहें। अगर हमारी जानकारी ज़रूरतमंद लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।